एक केमिकल इस तरह का मिला हुआ है जो कूलेंट में मिला होता है, जो कई और दूसरी चीज़ों में मिला होता है, क्या वो इसकी विशेष वजह बन गया? ओमकार साहब। देखिए, ऐसा है कि मैंने आपको बताया ना कि एक चीज़ तथ्य जो मिली है बायोप्सी में, डीईजी नाम का केमिकल पाया गया है। मेरी आवाज़ आपको आ रही? जी जी, बोलिए बोलिए। हाँ, तो डीईजी नाम का जो तत्व है वो उसका नॉर्मली बच्चों के सिरप में इस्तेमाल नहीं होता है। तो क्या ये किसी शिशु विशेषज्ञ को पता था कि इसमें ये दवाई सिरप में ये केमिकल मिला हुआ है, जिन्होंने भी ये दवाइयां उन बच्चों के लिए लिखी है? छिंदवाड़ा स्पेशली मैं उस एरिया की बात कर रहा हूं जहां 9 बच्चे काल के गाल में समा गए। क्या ये पता रहता है कि हम जो दवा दे रहे हैं उसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट मिले हुए हैं, कौन कौन से तत्व उसके अंदर हैं और जो बच्चों को नहीं दिए जा सकते? बिल्कुल, जो भी पीडियाट्रिशियन है उनको पता होता है कि ये दवाइयाँ, इस दवाई का कंटेंट ये है और इस दवाई में इसका सेफ्टी लिमिट क्या है, इसकी एफिकेसी क्या है, हर जो प्रिस्क्राइबर होता है उसको पता होता है। तो लेकिन क्या वो तत्व मिले हुए हैं? जो भी मैन्युफैक्चरर है, या ध्यान दीजिएगा मेरी बात को समझिए जी, मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। एक फार्मास्यूटिकल के पास में जो दवाई दुकान में जो जिसने दवाई जहाँ से प्रोक्योर की है, जिस कंपनी ने दवाई बनाई है, जिस कंपनी ने दवाई डिस्ट्रीब्यूट की है, ये बहुत लंबी चेन है, ठीक है। दवाई मैन्युफैक्चरिंग से लेके, दवाई का बॉटलिंग से लेके, दवाई के लेकिन आपके स्टोरेज से लेके दवाई कंज्यूमर तक पहुँचने के बीच में। अब अगर आपका प्रिस्क्रिप्शन एक केमिकल कंपोजिशन होता है, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन या तो एक ब्रांड नेम के साथ में केमिकल कंपोजिशन होता है या एक जेनरिक कंपोजिशन होता है। मरीज के ऊपर ये हमेशा मरीज के ऊपर होता है कि वो केमिकल कंपोजिशन के बेस पे दवाई ले या आमतौर पे ब्रांड नेम के नाम पे दवाई लेता है। अगर जिस भी ब्रांड की आप दवाई लिख रहे हैं, आपको कभी नहीं पता होता, आमतौर पे अनुभव के आधार पे आपको होता है कि ये दवाई आमतौर से हमेशा से सही इस्तेमाल होती आ रही है। और इसमें अभी तक जब एमआर डॉक्टर के पास पहुंचते हैं और वो जो सैंपलिंग दिखाते हैं, दवाइयां जो बताते हैं, वो तो डॉक्टर के पास सब रहता है कि इसमें क्या क्या है। और जब अगर वही दवाई कंपनी के साथ जब लिखी जाती है उस पर्चे पर, तो मेडिकल स्टोर पर जाकर डायरेक्टली वो परचेस कर लेता है, मिल जाता है। तो इसमें तो कहीं कोई इफ और बट वाली बात की नहीं होनी चाहिए कि डॉक्टर को नहीं पता है कि इसमें कौन कौन से कंपोजिशन है या नहीं है। अरे आप समझ रहे, कंपोजिशन की समस्या ही नहीं है। समस्या कंपोजिशन, समस्या कंटेमिनेंट की है। कंपोजिशन की समस्या नहीं है, समस्या कंटेमिनेशन की है। आप अगर किसी दवा विक्रेता ने या किसी दवाई बनाने वाले ने जो आपके कंपोजिशन को हेर फेर किया, जो कंपोजिशन होना चाहिए उसकी जगह दूसरी चीज़ें डाली है, तो वो डॉक्टर को कैसे पता होगा? वो फार्मास्यूटिकल बेचने वाले को नहीं पता होगा, जो दवाई खाने वाले उसको पता नहीं होगा। ये मेन बात यहाँ पे आप क्लियर कट समझिए कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग एजेंसीज हैं, हाँ, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि जो मैन्युफैक्चरिंग में अगर आप जो सप्लाई जो कंपनी से बनकर आ रही है दवा, उस पर भी ध्यान देना चाहिए। अशोक जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अशोक जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। मैं लौटूंगा आपके पास, लेकिन एक बार मैं विजय जी का रुख करूंगा। विजय जी, क्या मेडिकल एक्सपर्ट जो होते हैं, मेडिकल डिपार्टमेंट जो होते हैं, जो मेडिकल शॉप्स होती हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर भी रहता है क्या एमआर का भी कि डॉक्टर साहब ये हमारी कंपनी ने नई दवाई निकाली है, इसको लिख दीजिएगा, ये इसकी सेल बढ़ा दीजिएगा, इस तरह का कोई प्रेशर तो नहीं होता है डॉक्टर्स पर? देखिए, दवा विक्रेता के तौर पर हमारा सीधा और सरल सा काम होता है कि मरीज को डॉक्टर ने जो दवा प्रिस्क्राइब की है, हम लोगों को केवल वो प्रिस्क्रिप्शन पढ़कर वो दवा मरीज को उपलब्ध करानी होती है। इसमें दवा क्यों लिखी गई है डॉक्टर जानते हैं, एक्सपर्ट्स हैं डॉक्टर, वही अपने एक्सपर्टनेस से वो दवा को प्रिस्क्राइब करते हैं। और जो इसमें फिक्स डोज कॉम्बिनेशन है, वो जहाँ से बन रहा है वहाँ पर लैब में इसकी टेस्टिंग किस प्रकार से की जा रही है, इनको लाइसेंस सरकारी एजेंसियां देती हैं, तो उनकी जांच कितनी पुख्ता रूप से होती है, यह देखने वाली बात होगी। नहीं, लेकिन कई बार ये भी होता है ना कि डॉक्टर साहब ने कुछ जो दवा लिखी है वो मेडिकल पर लेकर के पहुंचे, अब उस क्षेत्र में वो दवा नहीं मिल रही है, तो आप उसका सब्स्टिट्यूट बता देते हैं कि ये नहीं, ये ले लीजिए, तो वो भी तो नुकसानदेह हो जाता है कई बार। जी नहीं, हम लोग यहाँ पर प्रिस्क्रिप्शन के सिवाय कोई दवा नहीं देते हैं। अगर उपलब्ध नहीं होती है तो सीधे तौर से हम मरीज को कह देते हैं कि जाकर डॉक्टर से मिलिए और दवा चेंज कराइए। जी चलिए, मैं लौट रहा हूँ आपके पास। अशोक जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उन्हीं से बातचीत करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत।
अब सवाल यह खड़ा होता है कि हमने कोरोना का दौर देखा, उस कोविड के दौर में जब बहुत प्रेशर था, लोगों की जान जा रही थी, एक के बाद एक, हर दूसरे दिन मौत का आंकड़ा सैकड़ों में चला जा रहा था, तब यह प्रेशर था कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी वैक्सीन बना ली जाए और देशवासियों को दे दी जाए। लेकिन उस प्रेशर के बाद भी पर्याप्त वक्त लिया गया, उसकी टेस्टिंग हुई 1 बार, 2 बार, 3 बार, और जब हर तरीके से इंश्योर कर लिया गया कि यह दवा लोगों को नेगेटिव इफेक्ट नहीं करेगी, तब जाकर उसको अप्लाई किया गया, तब जाकर वो लोगों के पास आई और लोगों ने टीके लगाए। 1 बार, 2 बार, 3 बार अब अलग अलग डोज लिए गए। क्या इस तरह की दवाओं में कोई ये पॉलिसी का ध्यान नहीं रखा जाता है? सिर्फ खपा देने के लिए कंपनियां दवाइयां बनाती है और बिना टेस्ट किए मार्केट में भेज देती है। ऐसा तो नहीं होता अशोक जी? दीपेश जी, देखिए, सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि जो दवाइयां प्रिस्क्राइब की जाती है वो सारे के सारे दवाइयां टेस्टेड होती है, वो सारे फॉर्मूले मार्केट में जो क्लास 4 ट्रायल के बाद में रिकमेंडेड है वो होती है। अब हमें इस बीमारी की जड़ पे जाना है डॉक्टर के तौर पे, तो सबसे जो मुख्य बात है कि दवाई जो बन रही है या तो सब स्टैंडर्ड बन रही है, या जो दवाई है उसमें जो कंपोजिशन है उसमें वो चीजें डल रही है जो उसमें लिखी है और नहीं होना चाहिए। तो इसलिए जब तक हम इस जड़ पे नहीं जाएंगे तब तक यह मामला हल नहीं होगा। आप एक बात समझिए कि जो दवाइयां बनाना या दवाइयों की क्वालिटी चेक करना किसी भी चिकित्सक का काम नहीं है। उसके उसके लिए सरकार के द्वारा तय एजेंसीज होती है जिसका काम होता है कि सबसे पहले उस दवाई, हर जो दवाई का हम जो बैच देखते हैं वो बकायदा वो वहां से पास होता है और उसके बाद में वो दवाई मार्केट में आती है। तो कहीं न कहीं वो एजेंसीज जिनका नहीं, काम तो था फिर एक सवाल ये खड़ा होता है कि जो उसमें डिस्प्ले किया हुआ है कि भाई इसमें ये 3 चीजें मिली हुई हैं, लेकिन उन 3 चीजों के अलावा भी क्या वहां पर कुछ हिडन जो केमिकल है जो मिले हुए हैं वो नहीं मिले होने चाहिए? तो इस पर भी सवाल होता है, वो फिर टेस्टेड पे क्यों नहीं आए? यही जो बात है, यही तो चेकिंग का काम है कि जो चीजें उसमें लिखी है वही होना चाहिए, जो सॉल्वेंट उसमें यूज होना चाहिए वही होना चाहिए। अगर उससे इतर कुछ और बेचा जा रहा है तो इसका मतलब है कि जो क्वालिटी कंट्रोल एजेंसी से कहीं ना कहीं उनकी भूल है। आपको ध्यान होगा, मैं एक्चुअल में जो हमारा चिकित्सक महासंघ है उससे भी जुड़ा हूं और हमने पहले भी अमानक दवाइयों का मुद्दा उठाया था और तब हमने ये मांग की थी कि जो स्टैंडर्ड्स है उसका परिपालन ठीक से हो। अगर कोई कंपनी उन स्टैंडर्ड्स का पालन नहीं करती है तो उस कंपनी के जो मैन्युफैक्चरर है उसके खिलाफ केस दर्ज हो, उसे ब्लैकलिस्ट किया जाए। नहीं, बिल्कुल ये बड़ा सवाल है। लेकिन ओमकार खंडेलवाल सर, सवाल तो यहां खड़ा ये होता है कि अगर उनकी गलतियां हैं, उनकी लापरवाहियां हैं, उसका खामियाजा हम क्यों भुगतें? हम क्यों अपने बच्चों को इस तरह की दवाइयां ला करके दें? हम क्यों उस पैटर्न पर नहीं चल रखेंगे कि नई चीजों को इंट्रोड्यूस करने के बजाय जो चला रहा है, जो ऑथराइज्ड है, जो लंबे समय से लोगों को फायदा दे रहा है, जिसका कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं हुआ है, उसको प्रिस्क्राइब करें, वो बच्चों को दी जाए। मैं थोड़ा सा आपको इसमें इंटरप्ट कर रहा हूं। मैं आ रहा हूं ना अशोक जी आपके पास, मैं आ रहा हूं। एक बार ओमकार जी का जवाब ले लेता हूं, फिर मैं आपके पास तुरंत आ रहा हूं। अच्छा बोलिए अशोक जी, बोलिए। टाइम टेस्टेड है, फॉर्मूले में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है उसका जो लिखा है उससे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, इतर गया। तो मैं यही तो कह रहा हूं ना सर कि उनकी लापरवाही का खामियाजा हम क्यों भुगते हैं? अगर उन्होंने कुछ लिखा है, उसमें कुछ और मिलाया है, तो उसका खामियाजा तो भुगतना पड़ रहा है ना। तो उसके लिए क्यों ना हम जो पुरानी चीजें चली आ रही हैं उसी पर विश्वास करें, उन्हीं कंपनियों को प्रेफर करें। आप मेरी बात समझिए कि जब तक हम क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड्स जो कि सरकार की एजेंसी उसको चेक करती है, अगर वो इस काम को स्ट्रिंजेंटली नहीं करती है और अगर सब स्टैंडर्ड या कुछ पुअर स्टैंडर्ड की दवाई आ रही है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं वहां पर ढिलाई है।